नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं स्टेथोस्कोप के बारे में। इसके सभी पार्ट्स के बारे में बात करेंगे अपन, और ये क्या काम आता है, मतलब कैसे काम करते हैं, कैसे यूज में लेते हैं इसको, इसके बारे में सभी संपूर्ण मतलब पूरा ब्रीफली नॉलेज अपन इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों ये जो स्टेथोस्कोप होता है इसके काफी पार्ट्स होते हैं, जिसमें से अपन स्टार्टिंग करते हैं यहाँ से। यहाँ पे जो ब्लैक ब्लैक आपको दिख रहे हैं ईयर पीस, इनको ईयर पीस बोले जाते हैं, जो कि दोनों साइडों में एक एक होते हैं, इनको ईयर पीस बोला जाता है। और ये जो ट्यूब दिख रही है, ब्लैक वाली ट्यूब दिख रही है, इनको मेटल ट्यूब बोला जाता है, या फिर इनको ईयर ट्यूब्स भी बोला जाता है। और जो यहाँ से जो पिंक कलर की स्टार्ट हो रही है ट्यूब, यहाँ से लेके और पूरी यहाँ तक जो ट्यूब है इसको ट्यूबिंग बोला जाता है। यहाँ से लेके पूरी ट्यूब को ट्यूबिंग बोला जाता है। और ट्यूबिंग बोला जाता है, यहाँ पे एक वॉल प्रेजेंट होता है इसके, यहाँ पे एक वॉल प्रेजेंट होता है, इसका नाम तो स्टेम होता है। यहाँ पे वॉल भी इसको बोला जाता है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक ऑन ऑफ का वॉल है, यहाँ पे इसको ऑन किया जाता है ऐसे और ऐसे ऑफ किया जाता है। ठीक है, इसके बाद अपन बात कर लेते हैं इसका ये जो पार्ट है यहाँ से, तो इसको स्टेम बोला जाता है। और ये जो आगे सामने वाला जो पार्ट है ये वाला, इसको डायफ्राम बोला जाता है। और इसके पीछे एक छोटी सी इसमें होल दिखता है, और इसका जो पूरा नाम है उसको क्या बोलते हैं अपन? बेल बोलते हैं, बेल। और ये जो बेल और डायफ्राम दोनों को मिला के, बेल डायफ्राम जो कि है, इन दोनों पार्ट्स को मिला के क्या बोला जाता है? इस पूरे को क्या बोला जाता है? इसे चेस्ट पीस बोला जाता है इसको। ठीक है, तो आई थिंक यहाँ तक आप सबको समझ में आ गया होगा। अब बात कर लेते हैं अपन इसको यूज में कैसे लेते हैं। तो दोस्तों सब यूज में लेने से पहले अपन इसको देखते हैं कि इसको पहनते कैसे हैं। तो इनको पहनने से पहले अपन इसमें ज्यादा कुछ नहीं करना, इसको ऐसे टेबल पे रख देना है। और जैसे ये पार्ट जो रहता है इसका थोड़ा एलिवेटेड रहता है, अगर अपन इसको उल्टा रखेंगे तो ये जो पार्ट है ये अटैच रहेगा। ठीक है, नीचे टेबल या फिर जिस पे भी रखेंगे ये अटैच रहेगा। तो इसको ऐसे कभी नहीं रखना है, हमेशा इस तरह से रखना है। और ये जो पार्ट है एलिवेटेड होना चाहिए, एलिवेटेड होना चाहिए। ठीक है, तो ऐसे अपन उठाएंगे इसको, और इसको इस तरह से ही अपन अपने कान में लगा लेंगे। और ये जो डायफ्राम है इसको चेस्ट पे लगाने से पहले अपने को चेक करना है कि ये जो वॉल है, जैसे इसको वॉल बोला जाता है, कि ये ऑन है या ऑफ है। तो इसको चेक करने से पहले अपने को यहाँ पे टैप करके देखना है। अगर अब ये चेक नहीं है, तो अगर ये चेक नहीं है तो इसको क्या करना है? ऑन कर देना है यहाँ से घुमा के, और ये ऑन हो जाएगा यहाँ से। ठीक है, यहाँ से ऑन होगा तब यहाँ पे हाई पिच फ्रीक्वेंसी साउंड अपने को सुनाई देगी जब अपन टच करेंगे यहाँ पे। तो दोस्तों इसको अब लगाते हैं अपन चेस्ट पे। तो दोस्तों चेस्ट पे लगाने से पहले अपन देख लेते हैं इसको होल्ड करने का तरीका क्या होता है। तो इसको होल्ड करने का तरीका क्या होता है? ये जो 2 फिंगर्स होती है अपनी, ये जो 2 फिंगर्स होती है, ये यहाँ पे ऐसे इंसर्ट की जाती है, और यहाँ पे ऐसे पकड़ के ऐसे हार्ट पे लगाया जाता है। और इसमें साउंड सुनी जाती है हर्ट्स की, जिसमें जो हार्ट की जो साउंड सुनी जाती है उसमें 2 साउंड अपने को सुनाई देती है, हियरिंग, लब और डब। दोस्तों ये जो डायफ्राम है, ये तो जो हाई फ्रीक्वेंसी साउंड होती है अपनी हर्ट्स की, वो हेल्प करता है सुनाई देने में। और ये जो बेल होती है वो जो लो फ्रीक्वेंसी साउंड्स होती है उनको सुनने में हेल्प करती है। इसको भी ऐसे लगाया जाता है, ऐसे पीछे की तरफ से, ये भी हेल्प करता है। ठीक है, तो दोस्तों जब भी इस डायफ्राम को अगर चेस्ट पे लगाया जाता है तब तो सुनाई देता है अपने को हार्ट साउंड्स, लब डब। अगर इसी को, जैसे काफी बार जो डॉक्टर्स है वो पेशेंट को बोलते हैं कि पीछे की तरफ घूम जाओ, और उनके पीछे लगाया जाता है, जैसे पीठ पे लगा के सुनते हैं जो साउंड सुनते हैं। जब भी पीछे से लगा के सुनते हैं पोस्टीरियरली ऑफ द बॉडी, तो उसमें लंग्स की साउंड सुनी जाती है, अपने जो फेफड़े होते हैं उनकी साउंड सुनी जाती है। उनकी क्या साउंड सुनी जाती है? काफी बार अपने क्या है, अस्थमा हो गया या फिर निमोनिया हो गया, तो एक अलग अलग डिजीज कंडीशन होती है लंग्स की। तो उन डिजीज कंडीशंस में अलग अलग प्रकार की साउंड्स प्रेजेंट होती है लंग्स में। जैसे अस्थमा में व्हीजिंग साउंड प्रेजेंट होती है, या फिर काफी बार जो दूसरी डिजीज कंडीशन होती है उसमें क्रैकल्स साउंड प्रेजेंट होती है। तो ये अलग अलग साउंड्स प्रेजेंट होती है, तो उनको सुनने के लिए पीछे पीठ पे लगाया जाता है लंग साउंड सुनने के लिए, और यहाँ पे जो फ्रंट में लगाया जाता है, एंटीरियरली ऑफ द बॉडी लगाया जाता है, तब इसको हार्ट की साउंड सुनने में यूज में लिया जाता है। तो दोस्तों ये इस वीडियो से आपको काफी हेल्पफुल नॉलेज मिल गई होगी शायद स्टेथोस्कोप के बारे में। दोस्तों ये वीडियो आपको थोड़ी भी इंफॉर्मेटिव लगी हो, थोड़ी भी नॉलेजेबल लगी हो, तो इस वीडियो को लाइक एंड कमेंट जरूर कर दें, और वीडियो को शेयर कर दें जितना ज्यादा हो सके। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।